दोस्तों वैसे तो थंडर यानी कि बिजली जो होता है वो मतलब उसका पॉजिटिव इफेक्ट्स भी होता है, नेगेटिव इफेक्ट्स भी होता है। जैसे कि जो है मतलब बिजली जो है नाइट्रोजन फिक्सिंग के लिए भी हेल्प करता है, जिससे कि प्लांट का ग्रोथ अच्छे से होता है। फिर दूसरी तरफ वो जो अगर किसी ट्री के ऊपर भी आके लग जाता है तो बहुत ही घायल होता है, और इंसान के ऊपर भी वो जो बहुत ही ज़्यादा मतलब प्राणघाती होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक टाइम क्या होता था कि जो मतलब चर्च के जो बेल्स होते थे वो बेल्स को माना जाता था कि वो सब जो लाइटनिंग को कंट्रोल कर सकते हैं, और इसलिए क्या किया जाता था कि चर्च के कुछ जो बेल रिंगर्स लोग होते थे वैसे करके उनका एम्प्लॉय किया जाता था, जैसे कि वो लोग बेल रिंगिंग करेंगे जब लाइटनिंग होगा तो इससे से जो है मतलब लाइटिंग से प्रोटेक्ट हो सके। लेकिन इसमें क्या होता था कि ये जो मतलब बहुत ही प्राणघाती होता था, तो इससे से बेल रिंगर्स का मौत भी हो जाता था।